अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू अ न्यू ब्लॉग। तो यार आज आए वो 30% पे, ठीक है। यहाँ से कुछ थोड़ी बहुत ये चीज़ें शीज़ें लेनी थी तो भैया उसके बाद आगे थे यार वन पे थोड़ी बहुत शॉपिंग करनी थी, तो घर से गया हूँ मैं यहाँ पे शॉपिंग करने। सही है। और आप लोग सब्सक्राइब करो, फॉलो करो यार, ताकि मैं भी ज़रा वीडियो डेली अपलोड किया करूँ। तो यार ये मेरे लिए 2 आइसक्रीमें ले गया मेरे फ़ैन, ठीक है। फ़ैन ठीक है। इसका सिर्फ 50 रुपये है। गरीब बंदा हूँ यार, इतना ही होता है, ठीक है। तो ये बंदे याद रखना मेरा है। 1 रुपया भी। उसके बाद फिर यार कूलर ट्राई करना था, बड़ा टिकवा बचा रहा था। तो साथ साथ आप देखो आ जाए भी 14 अगस्त, तो ये थे अब व्लॉग का यार। बस सब्सक्राइब करो, फॉलो करो, मिलते हैं एक व्लॉग के साथ।